अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले आप ये दो वीडियोस देख लें कम्प्लीटली। ये दोनों वीडियोस कम्प्लीटली एआई से बनी हैं। इसके बाद हम देखेंगे कि ये कैसे आप एआई से कम्प्लीट वीडियोस जनरेट कर सकते हैं, जिसमें वॉइस ओवर, स्क्रिप्ट और वीडियो क्लिप्स भी शामिल हैं। Hey there, are you looking for ways to earn some extra cash online? Well, you're in luck because I've got some great news for you. With the internet, there are plenty of ways to earn money from the comfort of your own home. Here are just a few ideas. 1. Online surveys. Companies pay people to take surveys on various topics. It's a great way to get your opinion on things you care about while earning some extra cash. 2. Affiliate marketing. If you have a website or a social media presence, you can monetize it by promoting products for a commission. This is known as affiliate marketing, and it's a popular way to make money online. 3. Online courses. If you're good at something, you can create online courses and sell them to people. This is a great way to share your skills and expertise with others while earning some extra cash. 4. YouTube monetization. If you have a YouTube channel, you can monetize it by displaying ads on your videos. This is known as YouTube monetization, and it's a popular way to make money online. 5. Crowdfunding. If you have an idea that you think could be helpful, you can try crowdfunding it on platforms like Kickstarter or Indiegogo. This is a great way to get funding for your idea while earning some extra cash. So, there you have it. There are plenty of ways to earn money online. Whether you're interested in taking surveys, promoting products, creating courses, monetizing your YouTube channel, or crowdfunding your idea, the possibilities are endless. So, what are you waiting for? Start earning money today. Hello, kids. Today, I want to share with you a moral story that will help you understand the importance of honesty and kindness. Once upon a time, there was a little bear named Benny. Benny loved to play and explore the forest, but he always made sure to return home safely. One day, he stumbled upon a baby deer who was lost and scared. Benny felt sorry for the little deer and decided to take him home with him. The little deer was very grateful and asked Benny to keep him company while his parents came back. As time went on, Benny and the little deer became very good friends. Benny taught the little deer how to hunt and fish, and the little deer taught Benny about the different plants and animals in the forest. One day, Benny's parents returned and discovered that their child had been missing for several days. They searched the forest but did not find Benny or the little deer. When they returned home, they were very sad and worried. They realized that their son had been missing for so long because he had been too busy exploring and having fun without thinking about the consequences. From that day on, Benny and the little deer made a promise to each other that they would always be honest and kind to each other. They realized that it's important to remember that people come first and that it's always better to tell the truth and do the right thing. And so, the two friends lived happily ever after, always telling the truth and helping each other in need. Moral story, remember, honesty and kindness are the key to a happy and fulfilling life. Always do the right thing and remember that people come first. Thank you for listening to this moral story, and I hope you have learned something from it. अब देखते हैं कि हम AI से कैसे complete videos बना सकते हैं। आपने CapCut की app use की होगी। CapCut बड़ा जबरदस्त video editor है। उसकी app भी है और वो आप अपने system पर भी download करके free में इंस्टॉल कर सकते हैं। लेकिन CapCut का एक ज़बरदस्त फीचर है। CapCut का लिंक जो है उनकी वेबसाइट का आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ से आप वीडियो देखने के बाद ज्वाइन कर लेंगे तो आप जैसे ही CapCut की वेबसाइट ओपन करेंगे आपने आपके सामने मुख्तलिफ ऑप्शन आएंगी। आप अपने गूगल जी मेल से लॉग इन कर लेंगे।
लॉगिन के बाद ये स्क्रीन है, इसमें मुख्तलिफ ऑप्शन हैं जिनमें हम एआई से कैप्ट के थ्रू इमेजेस भी जनरेट कर सकते हैं, उनको अपस्केल भी कर सकते हैं और इमेज टू इमेज भी हम इमेज जनरेट कर सकते हैं। और जो अभी इन्होंने एक ज़बरदस्त टूल ऐड किया है कि स्क्रिप्ट से आप एआई वीडियो जनरेट कर सकते हैं, ये ऑप्शन है, इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे ये आपके सामने एक स्क्रीन आ गई है, यहाँ आप स्लैश प्रेस करेंगे, स्लैश की प्रेस करेंगे तो ये नीचे प्रॉम्प्ट आ गया। दो ऑप्शंस हैं, एक ऑप्शन में आप जो वीडियो आप बनाना चाहते हैं उसका आइडिया लिखेंगे, और दूसरे ऑप्शन पे आते हैं, ये दूसरी ऑप्शन जो है अगर आप कोई प्रोडक्ट की सेल के लिए प्रमोशनल वीडियो बनाना चाहते हैं तो आप ये दूसरी ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, यहाँ आपसे ये मांगता है कि प्रोडक्ट का नाम दें और किस प्लेटफॉर्म पे, अमेज़ॉन पे सेल करनी है, फेसबुक मार्केट प्लेस पे सेल करनी है या आपने टिकटॉक मार्केट सेल करनी है, वो आप मार्केट का लिखेंगे तो ये उसके मुताबिक आपको वीडियो जनरेट कर देगा। तो हम अभी ये पहली ऑप्शन को देखते हैं, यहाँ हम मैं मसलन ये बच्चों की एक स्टोरी जनरेट करना चाहता हूँ, ये मैंने बच्चों की स्टोरी का एक आइडिया इसको दे दिया है, जैसे ही आगे जनरेट पर क्लिक किया है तो ये स्क्रिप्ट जनरेट हो रहा है, ये जैसे 100% होगा ये हमारे सामने स्क्रिप्ट जनरेट होकर आ गया है। अब ये एरोज़ हैं, जैसे ही आप एरो आगे प्रेस करेंगे तो आपको ये 4-5 स्क्रिप्ट जनरेट करके दे देता है, ये हम नेक्स्ट करते हैं एरो, ये स्क्रिप्ट हैं, अगर ये जब ख़त्म हुए हैं जैसे आप नेक्स्ट करेंगे तो मज़ीद ये नेक्स्ट स्क्रिप्ट दे देगा, जो आपको स्क्रिप्ट पसंद हो वो आप सिलेक्ट कर लेंगे, ये सिलेक्ट किया तो ये पूरा स्क्रिप्ट ओपन हो गया। अब हम जनरेट पे प्रेस करेंगे, सारा आप सेटिंग अपनी मर्जी से करने के बाद अब हम जनरेट पे प्रेस करेंगे तो ये वीडियो एआई वीडियो जनरेट होना शुरू हो गई है, ये टाइम लेगा, जैसे ही ये कंप्लीट 100% होता है तो ये हमारे सामने वीडियो जनरेट होके आ गई है, ये आप देख लें सुन लें, ये जो अभी किड्स की स्टोरी आपने शुरू में देखी है वो इसी से जनरेट हुई है। तो यहाँ से आप इसको एक्सपोर्ट करेंगे, यहाँ एक्सपोर्ट के बाद ये स्क्रीन आती है, यहाँ आप इसकी सेटिंग या आप कितनी ये 720 में चाहिए, 180 में चाहिए, रेजोल्यूशन हाई चाहिए, क्वालिटी कैसी चाहिए, ये आप सारी सेटिंग करके तो एक्सपोर्ट करेंगे, एक्सपोर्ट हो गया उसके बाद डाउनलोड की ऑप्शन आ जाएगी, ये डाउनलोड की ऑप्शन आ गई, डाउनलोड पर प्रेस करें तो वीडियो डाउनलोड हो जाएगी, ये आप चंद मिनट में ही पूरी वीडियो बना सकते हैं, ये इसका एक तरीका है। अगर आपको इसमें से क्लिप्स पसंद नहीं है तो जैसे ही ये वीडियो जनरेट होती है आप देख लें, अगर आप समझते हैं कि इसमें क्लिप्स हैं जो इमेजेस लगे हुए हैं या कोई वीडियो लगाना चाहते हैं तो आप एडिट पे प्रेस करेंगे, एडिट पे प्रेस करेंगे तो ये एडिटर में जाकर ये वीडियो को ओपन कर देगा, ये एडिटर ओपन हो रहा है तो ये पूरी वीडियो जो जनरेट हुई ऑटो ये एडिटर में ओपन हो गई, ये आपके राइट साइड पर टैब्स आ रहे हैं मुख्तलिफ, इसमें मीडिया का टैब है और एलिमेंट्स का टैब है, ये थोड़ी इसमें चेंजेस होती रहती है, पहले ये कुछ और थे अब इन्होंने एलिमेंट्स के टैब डाल दिए, पहले वीडियो और ऑडियो के टैब्स थे और इमेजेस के फ़ोटोज़ के टैब थे, अब ये एलिमेंट्स में ही आपको जब आप ओपन करेंगे एलिमेंट्स में आपको वीडियोज़ और फोटोज़ और ग्राफिक्स मुख्तलिफ एलिमेंट्स मिलेंगे। नीचे ये कैप्शन हैं, ये अगर आपने जो स्क्रिप्ट जनरेट किया उसके मुताबिक जो ऑडियो जनरेट हुई आप समझते हैं कि स्क्रिप्ट में थोड़ी चेंजेस होने चाहिए तो आप यहाँ कैप्शंस में चेंज भी कर सकते हैं, और अगर आपने कोई क्लिप या इमेज रिप्लेस करना है उसको सेलेक्ट करें, कि दो तरीके हैं कि आप वो उस इमेज को लाकर पहले वाले इमेज पे ड्रॉप करेंगे तो वो ऑटोमेटिकली ये चेंज हो गया, ये जैसे मैंने ये किए हैं चेंज, ये पूरी वीडियो आपको चेंज करके मैं एक वीडियो बना कर दिखा देता हूँ ताकि आप आसानी से वीडियो क्रिएट कर सकें। इसमें जो ब्लैक स्पॉट भी आ जाते हैं कभी कभी उनको आप डिलीट कर देंगे, उनकी जगह नए क्लिप्स ऐड कर लेंगे। अच्छा, वीडियो अगर आप नीचे उसके ऊपर ड्रॉप नहीं करते तो दरमियान में ड्रॉप करेंगे तब भी वो जो वीडियो ऊपर होगी वो पहले चलेंगी, ये लेयर अगर आपने एडिटर यूज़ किया हो तो आपको पता होगा कि जो मल्टीपल वीडियोज़ हम यूज़ करते हैं तो जो पहली वीडियो है उसके ऊपर जो वीडियो ड्रॉप होगी वो पीछे वाली वीडियो छुप जाएगी, अगर आप उसका साइज़ छोटा बड़ा करते हैं तो फिर नीचे वाली भी नज़र आएगी और ऊपर वाली भी। नीचे ये ऑडियो है,
और म्यूजिक है, म्यूजिक को आप जिसको सिलेक्ट करेंगे म्यूजिक को अगर, तो ये म्यूजिक का आप साउंड वगैरह कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसमें और भी बहुत सारे फीचर्स हैं, मिसाल के तौर पर आप यहीं वीडियो का ही बैकग्राउंड या इमेज का बैकग्राउंड रिमूव कर सकते हैं एक वीडियो पे दूसरी वीडियो ड्रॉप करके। आप यहाँ स्मार्ट टूल में आएंगे तो यहाँ से अगर आप ये बैकग्राउंड रिमूवर सेलेक्ट करें, ऑटोमेटिकली बैकग्राउंड इमेज है या वीडियो है उसका बैकग्राउंड रिमूव हो जाएगा। सारा आप सेटिंग अपनी मर्जी से करने के बाद अगर आप म्यूज़िक ऐड करना चाहते हैं तो नीचे, नहीं करना चाहते तो इसको डिलीट कर दें। अगर कोई चेंज करना चाहते हैं तो अब ये ऑडियो से म्यूज़िक भी ले सकते हैं। पर सर्च बार है, जो भी वीडियो या आप इमेज लेना चाहते हैं यहाँ सर्च बार में लिखेंगे तो वो शो हो जाएगा। सारी सेटिंग अपनी मर्जी से करने के बाद आप एक्सपोर्ट प्रेस करेंगे तो ये वीडियो आपकी एक्सपोर्ट हो रही है। एक्सपोर्ट जब कंप्लीट ये हो गया, डाउनलोड का ये टैब आ गया है, डाउनलोड दबाएंगे तो ये वीडियो डाउनलोड हो जाएगी। इस तरह से आप अपनी मर्जी से किसी भी टॉपिक सिर्फ आइडिया देकर AI की मदद से जितनी मर्जी चाहें वीडियोस बना सकते हैं। ये टूल अभी फ्री है, आप से अनलिमिटेड वीडियोस बना सकते हैं, लेकिन इसको ही गारंटी नहीं है कि कब तक ये इसको फ्री रखते हैं, क्योंकि बाकी जितनी भी इस तरह की साइट्स हैं उनमें पेड टूल्स अवेलेबल हैं इस तरह के, इन वीडियो AI है और इस तरह के जितने भी हैं। इसलिए जितना फ़ायदा उठा सकते हैं इससे उठा लें और जितनी वीडियोस आप जनरेट करना चाहते हैं वो करके और आप अपने चैनल्स बना सकते हैं। अभी ये सिर्फ इंग्लिश लैंग्वेज को सपोर्ट करता है, इंग्लिश लैंग्वेज के अलावा अभी किसी और लैंग्वेज में आप नहीं बना सकते। उम्मीद है आज की वीडियो आप पसंद आई होगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें। शुक्रिया।